हेलो फ्रेंड्स, मैं पुष्पेंद्र कुमार गौतम हमारे यूट्यूब चैनल पहलवान गुरुद्दीन ग्रुप ऑफ कॉलेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अब डिस्कस करते हैं वूपिंग कफ, जिसको हम लोग काली खांसी या कुक्कुर खांसी के नाम से भी जानते हैं, या मेनली एग्ज़ाम में पूछा जाता है 100 डे कफ। कहने का मतलब यह खांसी जब स्टार्ट होती है तो 100 दिन से पहले ख़त्म नहीं होती है। इसी को खाली खांसी कहा जाता है या कुत्ता खांसी भी इसे कहा जाता है, क्योंकि ये कुत्ते जैसी आवाज़ निकलती है जब खांसते हैं। तो यह जो वूपिंग कफ होता है, जो आल्सो कॉल्ड्स पर्टूसिस नामक बैक्टीरिया द्वारा यह हमारे लिए फैलता है। हाईली इन्फेक्टेड डिसीजेस ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, यह सबसे ज़्यादा जो हमारी बॉडी की रेस्पिरेटरी जो श्वास नली होती है उसके लिए सबसे ज़्यादा इन्फेक्ट करती है। ओक्यूस प्यूपल्स ऑफ ऑल एज, लगभग यह सभी एजों में होता है, लेकिन ओकेशनली आफ्टर एज 10 ईयर्स के बच्चों में अधिकतर ये देखा जाता है। मोस्टली ओक्योर इन इम्यूनाइज्ड चिल्ड्रन अंडर द एज ऑफ 5 ईयर्स, मेनली 5 वर्ष तक के बच्चों को यह सबसे ज़्यादा देखी जाती है। इसका इंक्यूबेशन पीरियड्स 7 से 14 दिन का होता है। इसके बाद इसका जो कॉजेटिव एजेंट्स है वो बोर्डेला पर्टूसिस नामक बैक्टीरिया द्वारा जो हमारे लिए इन्फेक्टेड करता है। सो मोड ऑफ ट्रांसमिशन मेनली इन्फ्लुएंजा इज मेनली स्प्रेड बाय ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, एक दूसरे के संपर्क में आने से। जैसे कि कोई भी व्यक्ति को छींक आ रही है, उस टाइम सामने फ्रेश स्वस्थ व्यक्ति खड़ा हुआ है, तो उसकी जो छींक आने से जो वायरस वायु में मिलेंगे वो सामने व्यक्ति भी सांस लेगा, तो उसके थ्रू उसकी जो बॉडी के अंदर चले वायरस इन्फेक्टेड चला जाएगा, जिससे वो भी इन्फेक्टेड हो जाएगा। आर्टिकल फ्रेशली इन्फेक्टेड बाई डिस्चार्जेस, जैसे कि कोई पानी पी रहा है, वो जूठा छोड़ दिया, उसको भी पीने दूसरे फ्रेश व्यक्ति ने पी लिया, या कहीं इन्फेक्टेड व्यक्ति है और उसी जगह पर फ्रेश व्यक्ति यानी स्वस्थ व्यक्ति भी रह रहा है, तो वो भी इन्फेक्टेड हो सकता है। इसके बाद देखते हैं इसके सिम्टम्स ऑफ वूपिंग कफ्स। मेनली रनिंग नोज, नाक बहने लगती है, फीवर भी आता है, हमारे लिए खांसी भी आती है यानी कफ, और स्नायु मतलब छींक वगैरह भी आने लगती हैं। इन्वेस्टिगेशंस मतलब इसके चेक करने के लिए हम कौन कौन से टेस्ट करते हैं। ब्लड काउंट्स टेस्ट करते हैं, फ्लूरोसेंट्स एंटीबॉडी स्टेनिंग्स, कल्चरल्स और एक्सरे टेस्ट के द्वारा हम लोग ऐसा वूपिंग कफ का पता लगाते हैं। इसके बाद देखते हैं प्रिवेंशन एंड कंट्रोल्स, इसको हम लोग किस प्रकार से कंट्रोल पा सकते हैं या बचाव कर सकते हैं। एक्टिव इम्यूनाइजेशन बेस्ट प्रिवेंशन मेजर फॉर पर्टूसिस, DPT नामक वैक्सीन आप लोगों ने सुना होगा, जिसका 5 डोज दिए जाते हैं, दे सकते हैं। DPT फर्स्ट जो 6 वीक्स, और DPT सेकंड जो सेकंड डोज होता है जो 10 वीक्स में दिया जाता है, और DPT थर्ड डोज होता है जो 14 वीक्स में दिया जाता है, मतलब 14 सप्ताह में दिया जाता है। और DPT जो बूस्टर के नाम से आता है, जो थर्ड वो डोज हो चुके जो 14 सप्ताह तक दिए जाते हैं। इसके बाद जो DPT बूस्टर के नाम से जो बच्चों को दिया जाता है वो 16 से 18 मंथ की एज में दिया जाता है। जो DPT सेकेंड बूस्टर रहता है जो 5 ईयर्स के बच्चों के लिए हम लोग देते हैं। इसके हम लोग टीका लगवाकर इस पर कंट्रोल पा सकते हैं। और इसके बाद देखते हैं जो वैक्सीन रहती है, जो सभी जो जिस एज में रहेगा, कहने का मतलब चिल्ड्रंस के लिए अलग वैक्सीन है जिसे बोला जाता है DTP, जो प्रीटेंस होते हैं उनके लिए
टीडीपी नामक वैक्सीन आती है जो 12 ईयर तक के, जो टीडीपी वैक्सीन एक और जो प्रेग्नेंट वुमेन के लिए होता है ड्यूरिंग, जैसे कि 27 से 36 सप्ताह हो गए हैं प्रेगनेंसी के लिए, उनके लिए आती है। और टीडीपी एक फॉर एडल्ट्स के लिए आती है, वो एनी एज में भी, एनी टाइम फॉर व्हिच हैव नेवर रिसीव्ड इट्स के लिए। इसका ट्रीटमेंट्स देखते हैं। मेनली द रिकमेंडेड एंटीबायोटिक्स फॉर द ट्रीटमेंट पाइटूटिस इंक्लूड्स, जैसे कि एजिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन, क्लेरोमाइसिन नामक जो एंटीबायोटिक्स मेनली मार्केट में अवेलेबल होते हैं, इन सबको हम लोग दे सकते हैं।